अरे कैसा मारेगा लात किसको रे बाबा? बे 20 लात नहीं बोल रहा हूँ, 20 लात दे। बूढ़ा आदमी है रे बाबा, अच्छा नहीं रे, लात कैसे बाबू भैया मारेगा बहुत इसको? मारेंगे, लो चुप हो जाओ। अरे 20 लात नहीं दे, 20 लात दे। अरे मैं सर जाता हूँ, मैं सर जाता हूँ। चुप रे, देता हूँ। या तू तैयार है रे? अभी चप्पल उतार के तेरे को 20 लात बाबू देता हूँ। भैया। ताले तेरे को समझ में नहीं आता, 20 लात बोला तो तू क्या चप्पल चालता है बे? तेरी धोतली पे डाल दूंगा बे ताले, दिवाली रात बैठा तू ताले बिल्कुल चुप। मेरा पैसा मुझे दे दो, अभी पे अभी। क्या मायला